क्या आप भी बहुत ज़्यादा हाँ, यूँ करते हैं? याद रखिए, कभी भी अगर उबासी आए, तो पूरी कोशिश करनी चाहिए कि उसे रोक सकें। मुँह को बंद करके कोशिश करनी चाहिए। ये जो आवाज़ निकलती है, ये शैतान का कहकहा होता है। अगर आपको फिर भी ना रुके, तो आप अपना उल्टा हाथ इस तरह से मुँह पे रख के उबासी लीजिए, वरना शैतान आपके मुँह में थूक देगा। और अगर नमाज़ की हालत में आपको उबासी आए, तो राइट हैंड को उल्टा रख कर के आप जो है उबासी लें। पर याद रखिएगा, उसको रोकने की पूरी कोशिश करनी होती है।